हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग एंड वेलकम बैक अगेन इन द न्यू गेम। सो गाइस, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं द वॉकिंग डेड गेम। एक बहुत ही इंतहाई ज़बरदस्त गेम है। एक बहुत ही स्पेशल गेम है। ये मैं सिर्फ अपने सब्सक्राइबर्स के लिए कर रहा हूँ, ये अपने व्यूअर्स के लिए कर रहा हूँ। बहुत ही अमेजिंग गेम है। कुछ दिनों पहले मैंने द वॉकिंग डेड गेम भी शुरू करी थी। वो सीरीज़ थोड़ा ओके, बहुत सा गंदा गया था। वो हमारा एक करेक्टर मर गया था। मेन करेक्टर नहीं था, लेकिन वो एक करेक्टर था, मर गया था। आप लोग मेरी द वॉकिंग डेड सीरीज देखो। और बाकी का आज हम लोग शुरू करने वाले हैं द वुल्फ अमोंग अस। ओके, ये भी एक हिस्टोरिकल गेम है, चॉइसेस वाली गेम है। आप लोगों को पता है कि मुझे चॉइस वाली गेम बहुत पसंद है, और मैं समझ भी नहीं पाता कि होता क्या है एक्चुअल में, लेकिन मुझे पसंद है। सो गाइस, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं द वुल्फ अमोंग अस। बेसिकली हम एक वुल्फ है, मैंने इसकी स्टोरी पढ़ी नहीं है। सो चलो गाइस, मैं आप लोगों के साथ ही शुरू करता हूँ। ओके, फेथ एपिसोड 1 गाइस, ये भी द वॉकिंग डेड के सीरीज ने, द वॉकिंग डेड की जो कंपनी है उसने उसकी कंपनी की गेम है। ये जो वॉकिंग डेड की क्रिएटर है, उसने उन लोगों ने ये गेम क्रिएट किया है। वो जो वंस अपॉन अ टाइम इन न्यूयॉर्क देयर लिव्ड अ कम्युनिटी ऑफ फेरी टेल character known as Fable Town. The people who lived there arrived hundreds of years after they were exiled from their homelands through the use of magic spell called glamours. Okay, magic. Okay, they have protected their secret community. अबे जो क्या पढ़ाई नहीं यार, पढ़ने ही नहीं दिया, मतलब ये क्या बात हुई? Today again if you missed it, record for the day. Ever in June, 103 now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold. बाप रे, with 31% humidity is a lot more humid than say 73 with 31% humidity, and it is muggy out there. ओहो, अब एक वुल्फ है भाई, आई थिंक। अब ये तो आगे जाकर पता ही चलेगा कि हम एक्चुअल में क्या है। ओके, हम एक गाड़ी में हैं फिलहाल तो। द वुल्फ अमोंग अस, नाइस गाइस। ये सीरीज बहुत ही खतरनाक जाने वाला है, भयंकर सीरीज। ओके, उतर गए हम गाड़ी से। वो भी एक टैक्सी है, हमारी गाड़ी नहीं। हम तो गाइस इस गेम में हम एक बेसिकली अमीर नहीं, गरीब है, इतना मुझे पता है। और ये बंदा बहुत ज़्यादा सीक्रेट पीता है। टेनेमेंट बिल्डिंग सम टाइम आफ्टर मिडनाइट। ओके, Mr. Toad? अबे ये Shit! व्हाट? Bigby! Listen, mate, I know ये I don't कैसा जानवर है It's भाई? a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing. अबे किसकी Just बात cut कर रहा me है? a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning. Cross my arm. I'm looking at No need to 3 kick up a fuss. no harm done. Look, no harm done. I'll give you a pass, but listen. Okay. If you can't afford to look human, you're going Silence to is the a valid option. farm. Simple as that. You can't send me up to live with those animals. अबे ये किसका शक्ल बना रहा है? You know what I mean. Go see a witch. मार घुसन Get a मार। glamour. Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spell goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour? अबे ये ग्लैमर क्या है भाई? Okay. Get it fixed? Get it fixed. It's not complicated, Toad. Whatever it costs, it's और ये पीछे से don't. शीशों की आवाज क्या थी? Glamour again. ओ boy. Get out. अबे See? This is what I told you about, Sheriff. You're just gonna stand there? Do something, Bigby, before he completely Head tears up the upstairs. place. ऊपर जाके भी तो पता चलेगा ना कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। Yes, please. Thank you. इससे तो जान छूटी। अबे ये कैसा जानवर है? उसके स्माइल को देखो कितना। Furry pricked up shite. Tell me how to spend my money. Dad,
क्या फेंक दिया भाई? What did I say? You want a big bad wolf to take you away? No. Then get the fuck back inside. अबे मैं कह रहा हूँ भाई, जबान संभाल कर बात करो, ज्यादा गालियां वाले मत दो, पिटाई यहीं गाड़ दूंगा जमीन के अंदर, सही बता रहा हूँ, कबर यहीं खोद दूंगा। हाँ नहीं तो भाई जबान संभाल कर बात कर। You're gonna know who I fucking am, you hear? ओ बेटे ये, Look at me. अबे यार Let's go. मैच बॉक्स, वाओ हम इतने गरीब है सीरियसली। थिंग्स यू पिक अप कैन बी यूजफुल लेटर। Take a good look. Know who I am now? Hey, look at me. अबे ये, Get off of me. अबे ये क्या, ये हल्क है? एक मिनट, ये यहाँ एक्सक्लेमेटरी मार्क। ओ बॉय आराम से। God damn you. Know who I am? अबे कुछ, You've got something on your face. हाँ What are you talking about, you stupid cunt? ओ I'll fucking kill you. All right, everyone. अबे मार दो, घुसन मारो तेरी ऐसी की तैसी। What are you gonna fucking do, huh? अबे मैं तुम्हारा जबड़ा पाड़ दूंगा, सही बता रहा हूँ मैं। Before you get the axe again. Woody, I'm gonna break your fucking face. Is that a He's fact? going to remember that. Yeah, that's a fact. You got a shit fucking memory, Wolf. यार It's ये not how it went last time. ओके, This isn't last time. ओ मार देगा भाई। ओके ये चॉइसेस वाली जो मैंने कहा था ना, किस चीज में फेंक दूँ, यहाँ। ओ नो, ये सीजर है। ओ नीचे, ओके फाइट चल रही है गाइस, एंजॉय। नहीं नीचे, ओके ऐसे मार दो हमारी। ओ नो, For punishment. यहाँ मार, अब तुम्हारी, और मार, एक और मार। मैंने कहा ना जबड़ा तोड़ो इसका, यहाँ मार। थोड़ा ताड़ी करो ऐसी की तैसी। बाप रे मारू। अबे इससे कुछ नहीं हो रहा भाई, ये कितना टफ बंदा है। मार दो तुम्हारी, फ्रैंक गोल मारी मैं। Back off, asshole. अरे नीचे, ओ बाप रे बच गया। तोड़ दो टांग, चटा। मुझसे पंगे, बाप रे यार बहुत इंटेंस फाइट है। ओ बेटे ये क्या, नहीं ये बच। ओ भाई ये तो चीटिंग है भाई, एक्स ले रहा है भाई। अरे ओके मार दो तुम्हारी। You should probably get out of here. अबे ये कौन है? I'm not leaving until I get what's You're mine. not getting shit, bitch. अबे जबड़ा, Fucking शट put अप। you on the ground. Shut up. ओके Oh, fucking shit. अबे You broke my jaw, you bitch. ओके Will you talk? Fuck you. Shit. What the hell is going on? What happened? A little misunderstanding that turned into a real shit show. ओके Don't worry, you saw the best bits. There's more where that came from, girly. Knock it off. आर यू ऑल This राइट? is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go. Are you all right? I'm hunky-dory. Oh. Thanks for asking. What's your name? Are you hurt? Seriously, I need to know if you're okay. अबे बोल देना, are He you? asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. Thought ओके about cover it, hun? I'm the woodsman, you whore. Oh, ये वुड्समैन है, Red Riding Hood. so इसका Monster.
ओके I cut this fucker open. अबे यार Filled his belly full of stones. ओके And threw him in the fucking river. That's who the fuck Hey. I am, you stupid bitch. अबे यार What did I say about that word? ओ नो ओह माय गॉड ये क्या हुआ मतलब बिल्डिंग से ही नीचे गिरा दिया भाई बाप रे पूरी दीवार फाड़ दी भाई साहब और गाड़ी की तो ऐसी की तैसी हो गई Shit. वो मरा पड़ा है ओ ये Hey, Toad. ये इसकी गाड़ी है car. Yeah. Give me a second. ओह No, by all means. Take ओ भाई your साहब time. सॉरी अबाउट द कार Sorry about the car. We ended up going out the window. Couldn't be avoided. I can't be mad at you. I called you, and you come to help. I can't be mad. ओके सॉरी अब But even when you help, अब भाई things गुस्से वाला end up मूड more मत बना fucked than ओके they started. यार मैं कह रहा हूँ चुप हो जा Well, at least you're not fucking dead. अब ओके ओके ये फिर से आ गया बाप रे ओ भाई साहब क्या इंटेंस फाइट चल रही है ओके माय गॉड आउच मैं गया कितना टफ है भाई एंड स्टिल इट्स नॉट गोइंग ब्रो बाप रे मैं इतना तेज दबा रहा हूँ भाई ओ मेरे जो ओके ये तो भाई साहब वाओ ब्रेव ओके ओके भाई साहब ऐसी की तैसी कितना इंटेंस फाइट चला और ये अभी ये बंदा है ये सही में ये भाई साहब ये मॉन्स्टर है ओके What are you doing? What are you doing? Okay, what I'm are you just getting doing? what he owes me. You all right back there? I mean, Your eyes and your teeth. The teeth? You're not really supposed to do that, are you? Not if I can avoid it. Okay. Great. The पैसे guy's कम got है an axe in his brain. He's not feeling that. It's बाप more रे from me. He'll be fine. I'll kill you, you fucking bitch. Let me help you. ओके ये पूरा ही घुसा दिया लेट हर तुम्हारी He's having a bad day. That makes two of us. I guess बाप it's a रे good thing ये fables are hard to kill. Suppose it is. और अब तू अपना नाम बता सही में ओके सही बता रहा हूँ मैं तू अपना नाम बता इस तरह का नहीं चलेगा पहले मैं तो पहचान लूँ ये तो हिस्टोरिकल गेम है ना स्टोरी बेस्ड अबे ये भी सीक्रेट ओके Come on. और ये भी गरीब है ओके लेट हर सीक्रेट मेक अ जॉब क्यू हर द मैच बॉक्स लेट हर सीक्रेट ओके Here. हम भी तो जेंटलमैन बनना है ना Thanks. ओके Who do you work for, really? हाँ ये बताओ These lips are sealed. क्या Sorry. क्या These lips are sealed मतलब क्या हुआ Hey, you like my ribbon? ब्यूटीफुल Beautiful. Thank you. अबे रिबन का क्या सीन है ओके शी विल रिमेम्बर दैट मैंने कहा ना मैं जेंटलमैन हूँ और ये I सीक्रेट feel like we've met before. ओके अब तू लाइन मत पर उस पर ओके We all sort of ज़्यादा knew each ड्रामे other ना करा at करे one point or another. But things change, I guess. यस I guess. भाई साहब वो फिर से गया ये भाग गया भाई फिर से Stop.
We don't have to make any more of a thing out of it than it already is. He hit you. No, are you sure? Are you sure? He's had enough. For tonight, at least. Wouldn't be surprised if he has an axe to grind, though. Okay. That wasn't intentional. Sorry. Okay. Oh. Okay. Okay. How much was it he owed you? Hoja. 100. What? I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed. I'll be fine. Give her money. Give her some money. Wish I could help. Money दे दो यार. Let's see, I've got, Okay. it's 20, 40, 7, 8, 58. That's all I Okay. got. It'll help, right? Take it. It's okay. I'll be fine. You've done enough. अरे ले लेना शर्मा मत ना. Just जब मैं कह रहा हूँ ले लो फिर तो ले लो भाई. You got me out of a bad situation back there. Thanks. Okay, friendship day. I'm still gonna need a statement. I have to go drop off what I have. Meet me back at my office then. It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment. How do you know where I You live in the smallest apartment in the Woodlands. Everyone knows that. Okay, मेरा एक Good to know. You दफ्तर should भी get है. cleaned up. You look like shit. Okay. And I don't use that term lightly. Some of these look pretty bad. I clean up okay. I'll believe it when I see it. और अब क्या? Hey, Okay. I need to tell you something. बता बता बता. Okay. What is it? Okay. You're not as bad as everyone says you are. Are you serious? I'll Okay. see you around. Okay. बस यही कहना था. हो गया. You are not bad. Okay. Thanks. इसका मतलब है कि मैं बैड नहीं हूँ. सिर्फ लोग मुझे बैड मान रहे हैं कि मैं एक बैड पर्सन हूँ, बुरा आदमी हूँ सारे फेबल टाउन में. अबे ये तो भाई सिगरेट पीना बंद करेगा, ये सेहत के लिए हानिकारक है. ओके अब क्या? ओ एनिमेशन चल गई और सेविंग भी हो गई. गाइस आप लोग सिर्फ देखकर आप लोगों ने गेम के स्टार्टिंग में ही था भाई साहब कितनी फाइट चली भाई साहब. द वुल्फ अमंग अस. अब आगे क्या होने वाला है ये भी तो पता लगानी है यार. जो एंट्री मार रही है ना गेम में, जो एंट्री मारी है बहुत ही अमेजिंग एंट्री है. आई मीन गेम के फर्स्ट हिस्से में ही बस लड़ाई शुरू. ये तो ऑब्वियसली पता चलेगा कि आगे बहुत लड़ाइयाँ आने वाली है इस तरह. ओके आई थिंक बहुत अमेजिंग सीरीज जाने वाली है ये. ओके अब ये हम हमारे ऑफिस पर पहुँचे. ओके चलो आगे. भाई यार तू थोड़ा स्पीड जा सकता हूँ. ओके मैंने पहले से पढ़. Luxury apartments. Wish they wouldn't advertise that. और अब यहाँ गेट में लग्जरी अपार्टमेंट है ये, हमें याद रखना है. ओके ओके अब यहाँ कुछ है नीचे, पहले से देख ले. स्टे ऑफ द ग्रास. Sometimes be a disciplinarian. स्नो. अब ये स्नो कौन है भाई? स्नो डिफरेंट कैरेक्टर्स आने वाले हैं गाइस. ओ माय गॉड ये कौन है? स्टे ऑफ द ग्रास. कम ऑन आउट. Don't make me come over there. हाँ Look, I've got an hour of paperwork ahead of me, and I've already had बाप to रे deal with भूत one लग रही है. asshole tonight, so just
Sorry, Bigby. अबे Didn't mean to be an asshole. ओके ये ब्यूटी है हमारी Hello, Bigby. I wasn't expecting anyone. I know this looks a little odd, but there's an explanation. So, where are you off to? Well, I went for a walk. I don't see what's wrong with that. Didn't say there was. It's not a big deal. Just, out. For a walk. That's all. ओके आई मीन Damn it, I'm late. अब ये ब्यूटी कौन है कुछ Please, Bigby. Promise me you won't tell Beast you saw me. बीस्ट को अबे He worries too much as it is. and ये क्या प्रॉमिस It करूं would just make my life a lot easier. यार ये Just, please. ओके प्रॉमिस You promise? I promise. Thank you, Bigby. I'll explain it all to you later. I will, but I have to go. अब ये बीस्ट कौन है ये कह रही है कि बीस्ट को मत बताओ मैंने प्रॉमिस भी कर Thank दिया you for trusting me. ओके Really, I appreciate it, Bigby. ओके थैंक्स अब मैंने तो चॉइस लिया पर पता नहीं ये चॉइस आगे किस तरह के मसले पेश करेगा आई मीन प्रॉब्लम पेश कर सकता है हम हमारे कुछ चॉइसेस पर असरात पड़ सकते हैं गेम पर और ये हम आए हम हमारे अपार्टमेंट में अबे ये सोया हुआ है ये देखो आजकल की पुलिस को बाप रे अब यहाँ कोई बंदा आए कोई ओके यार छोड़ो बस कोई चीज़ चोरी करे या कोई चोर आए फिर ये सोया हुआ है ज़रा बात करते हैं Hey, you awake? बाप रे वो तो फुल Probably for the best. ये तो फुल नींद में खोया हुआ है भाई ये तो ना माने ये तो नशे में है भाई इससे भी नहीं उठा ओके अब यहाँ देखो Been a while since I got any mail. ये भी खाली 7th day in a row. ओके नीचे देखो क्या है Damn thing fell off again. ओके बी वॉल्फ ओह ये गिरा है हमारा नाम How much longer is this gonna go on? अब जाना कहाँ है हमें यहाँ ओके यहाँ जाते हैं वेट करना है भाई वेट करना है भाई वेट करना है ओके जस्ट गो इन देयर और ये अभी भी सोया हुआ है अगर ओके ये कौन है Bigby, Oh. hey, wait up. Have you seen my wife? Have you seen Beauty? ओके हमने तो प्रॉमिस करी थी हैवंट सीन हर अब So, have you? नो Nope, haven't seen her. Oh, okay. Sorry to bother you. Damn it. Something's going on. ओ ये चॉइस बड़ा महंगा पड़ने वाला है भाई और ये आई थिंक ये बीस्ट है ओके हमें नाम भी याद रखने हैं ना एक वो ब्यूटी है एक बीस्ट और ये आए और ये है हम एलिवेटर से बाहर 204 आई थिंक ये हमारा ऑफिस है ऑब्वियसली व्हाट अब ये क्यों उतारा Damn, should have cracked a window. crack a window ओके हम पहले अपना फेस धोते हैं खून लगा था ओके
मुझे तो नहीं लगता कि ये वही फेस है, कुछ फर्क नहीं पड़ा। What a night. हाँ व्हाट अ नाइट, एक बहुत बड़ी जंग हुई थी हमारी। व्हाट अ नाइट तो है भाई, बहुत पंगे पड़े थे। ओके गाइस, अब आई थिंक हमें इस स्टोरी को इसी जगह पर एंड करना चाहिए। आगे के बहुत ख़तरनाक फाइट्स आने वाले हैं, बहुत ही ख़तरनाक और भयंकर सीरीज जाने वाली है ये। बहुत ही चॉइसेस वाली गेम है, अमेजिंग चॉइस वाली गेम है। सो आगे क्या होने वाला है वो हम जानेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। सो अली लाइक, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बिल नोटिफिकेशन के साथ। और मैं चलता हूँ एक और ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने, तब तक के लिए गुड बाय।